हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब सही होंगे। अच्छा भाई, सर्दियाँ वर्दियाँ आ गई हैं तो भाई है ना, ये हमारी सर्दियों की मॉर्निंग रूटीन है। तो हमारे हैदराबाद में अभी सर्दी आ तो गई है, बट ये नहीं कि बहुत टाइट वाली सर्दी हो, पर सर्दी आ गई है। ये मैंने कपड़े धोए थे तो एक दिन पहले के, अब जाते जाते हम कपड़े भी लेते हुए जाएंगे। तो सर्दियों में ऐसा होता है कि मैं बच्चों को ना इस तरह से ना ऊपर ले आती हूँ का नाश्ता वाश्ता करने के बाद। तो बच्चे थोड़ी देर खेल लेते हैं ऊपर और थोड़ा धूप भी लग जाती है उन लोगों को। और ये थोड़े ना फूल शूल लगाए थे। मुझे बहुत शौक है कि मैं अच्छा सा गार्डन बनाऊं और इस तरह से ना इंशाल्लाह वो भी करेंगे। ताबीना अब है ना माशाल्लाह वॉकर में चलने लग गई है। पहले ना बहुत डरती थी, पहले मैं इसको वॉकर में डालती थी तो वो रोने लग जाती थी, तो फिर हम लोग उसको फिर निकाल देते थे। लेकिन अब माशाल्लाह है ना, और अब इस बच्चों को ना स्पेस चाहिए होता है। भले रूम जितना भी बड़ा हो, लेकिन बच्चे ना खुले स्पेस में अच्छे से शौक से दिल खोल के खेलते हैं। तो ज़रूरी है कि इनको दिन में एक दफ़ा तो ऐसा टाइम हो कि बच्चे ना अपने मर्ज़ी से खेलें, बाहर ले जाएं गार्डन वगैरह में। ये गार्डन करीब ही है तो चलो छत में, अगर इस तरह से अब जैसे सर्दियां हैं तो अब धूप भी लग जाती है और थोड़ा सा बच्चे ना सुकून से खेल भी लेते हैं। तो ये अच्छा होता है बच्चों के लिए। लेकिन फिर ये कि बच्चों के साथ बैठना भी पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे स्टेयर्स है और बच्चे फ़ौरन इस पे आते हैं। आओ। कपड़े गर्म हो गए आपके? अच्छा, थैंक यू। कैसे कैसे ने मुझे लीफ दिया है? कैसे आपने मुझे लीफ दिया है? फ्लावर तो दिया नहीं। चले भाई, हम अब आ गए हैं अपनी रेमेडी की तरफ। ये सरसों का तेल है और लहसुन है। लहसुन को हमें तेल में काला करना है और ऑयल भी हमें सरसों का ही लेना है। और ये पूरा काले हो जाएंगे, फिर हमें इसको चूल्हा बंद करना और बिल्कुल स्लो आंच पे करना है, ठीक है। तो ये बहुत बेनिफिशियल होते हैं क्योंकि ये बच्चों की गरमाई देते हैं। लहसुन वैसे ही गर्म होता है, सरसों का तेल भी गर्म होता है। तो ये इस तरह से बच्चों को अंदर गरमाई होती है, क्योंकि सर्दियाँ हैं, बच्चों को हवा लगती है तो बच्चे फ़ौरन बीमार होते हैं। तो ये बीमारियों से बचाता है, जुकाम रहता ही है। तो ना इसलिए है कि हम थोड़ा सा ना बच्चों को फिर एहतियात करवा लें, या थोड़ा सा ना ये लगा लेना। तो ये इस तरह से हम कंटेनर में निकाल के रख लें और रोज़ रात को सोने से पहले बच्चों के ना पाँव के नीचे, तलवों में, हाथ पे और सीने पे, कान में। तो इससे क्या होगा कि बच्चों को थोड़ी गर्माई रहती है तो वो बहुत जल्दी बीमार नहीं हो जाते। मैं ये नहीं कहती कि बीमारी नहीं होंगे, लेकिन थोड़ा बहुत है ना इनको सेव हो जाते हैं। तो थोड़ा बहुत इनको है ना वो हो जाती है, गरमाई आ जाती है। और फ़ौरन मैं कपड़े पहना के सुला देती हूँ दिन में, तो क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हवा लग जाती है। तो जो भी हम गर्म चीज़ लगाएं तो हम यही हो ना कि बच्चों को कवर रखें। तो अब ये सो जाएंगे तो ये कवर रहेंगे जी। अब मैं जा रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो।